भाई ये जोड़ा लाए हैं जी पिलकों का। जो भी मेरा भाई इच्छुक हो संपर्क कर सकता है जी। काले पिल के गुलाबी पलकों में नर है, क्रीम पलकों की मादी ने। बैठक का शौक कर लीजिए भाइयों। ये बैठक है भाई, अंडे बच्चों की फुल गारंटी है। जो भी भाई इच्छुक हो